आज पूरे 11 लोगों को मोड लिंक दिया। किस किस को मोड लिंक दिया चलो आपको भी बताता हूँ। तो मैंने कमेंट चेक किया एंड मुझे बहुत से भाई मिले, तो मैंने सबको लिंक दिया। सबसे पहले इस भाई को लिंक दिया पासवर्ड के साथ, और फिर इस भाई को लिंक दिया, देख सकते हो। फिर इस भाई को दिया, और इस भाई को दिया था तो इसने कॉल भी कर लिया, और देख सकते हो आप फोटो भी भेजा है। इन सबको लिंक मैंने दे दिया। और देखो अभी मैंने और भाइयों को लिंक दिया हूँ, पूरे 10 भाइयों को लिंक दिया हूँ। तो आप देख सकते हो सभी को लिंक मैंने दे दिया। इन सब भाइयों ने फॉलो किया था इसलिए मैंने लिंक दिया, और रील को लाइक करते हैं और कमेंट किए थे इनने, तो मैंने दे दिया। डे 5 में आप सभी को भी दूंगा कमेंट और लाइक, फॉलो तो मत भूलना।